दुनिया का सबसे खतरनाक पक्षी कौन सा है? जानने के लिए मेरे वीडियो को अभी लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर। दुनिया की सबसे खतरनाक पक्षी के बारे में आज हम आपको बताएंगे। दुनिया में पक्षियों की कई तरह की प्रजातियां पाई जाती हैं, जो अपनी अलग अलग खूबियों की वजह से जाने जाते हैं। दुनिया में एक ऐसा पक्षी है जिसे सबसे ज्यादा खतरनाक पक्षी माना जाता है। इस पक्षी का नाम गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में सबसे खतरनाक पक्षी के रूप में दर्ज है। दुनिया के सबसे खतरनाक पक्षी का नाम कैसोवेरी है, जो ऑस्ट्रेलिया और पश्चिमी अफ्रीका के गिनी देश में मिलता है। इस पक्षी के शरीर पर, खासकर गर्दन के हिस्से पर, नीले रंग के धब्बे होते हैं।